ये लौनी के आसपास का इलाका है और यमुना नदी की बाढ़ जो यहाँ खेतों में पानी भर गया है, क्योंकि लगातार बढ़ते जल स्तर को लेकर अब लोगों में बहका माहौल है। खेतों में तो पानी भर चुका है और अभी हम चल रहे हैं पुस्ता के किनारे। ये देखिए बाढ़, ऊपर से बारिश भी मूसलाधार हो रही है, बहुत तेज़ बारिश है। जहाँ देखोगे आपको पानी पानी दिखेगा, ऊपर से भी लगातार मूसलाधार बारिश हो रही है। ये देखिए, तो फिलहाल की हमारी तस्वीर गए थे उधर थोड़ा सा खबर के लिए, लेकिन बारिश ज़्यादा पड़ गई। सामने वो गांव है बदरपुर, वहाँ पर भी पानी भरा हुआ है।